यार पापा इतनी जोर जोर से खर्राटे लेते हैं कि मुझे तो नींद भी नहीं आ रही है। लेकिन अब बहुत हुआ पापा का, मुझे तो कुछ करना ही पड़ेगा, नहीं तो आज की नींद गई समझो। रुको अभी इनको मजा चखाती हूँ। ये लो पापा। अरे बाप रे बेटा, क्यों मारा? अरे पापा आपके गाल पे मच्छर काट रहा था इसलिए मैंने उसे मार दिया। अरे बाप बेटा, तुम तो मेरी अरे बाप रे, इस लड़की के पास तो बहुत पैसा है। चलो इसके उठने से पहले इसे चुरा लेता हूँ। अरे बाप रे, ओ तो आप मेरे पैसे चोरी कर रही हैं, ये लो। वही माँ मारे डाल रही है, वही माँ। लाओ मेरे पैसे और दोबारा चोरी मत करना। ये लो तुम्हारे चिल्लर और भागो यहाँ से। ये लड़की तो बहुत डेंजर है रे।